चरखी बच्चे और बड़े दोनों ही बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, और उसके जब चरखी जल रही होती है तो उसके ऊपर जंप कर करके हैप्पी दिवाली करने का मज़ा ही अलग होता है। When you lit a charkhi cracker, so we used to jump, बट उसमें क्या होता है कई बारी बहुत बड़ा डेंजर हो जाता है कि कपड़ों में आग लग सकती है। तो इसलिए इस टाइप की चीज़ें बच्चों को अप्रिशिएट नहीं करनी चाहिए कि वो चरखी चल रही है और उसके ऊपर वो जंप करें। These kind of things that involve risk and danger of fire, and when clothes may also burn. So this kind of fun should be avoided. We should be made aware how dangerous it is to jump on a charkhi when it's burning, because celebration is just for happiness and enjoyment. तो पछताना ना पड़े बाद में, और त्योहार को आप अच्छे